दोस्तों गए बहुत मेहनती है। ये रोज अपनी साइकिल पर चिप्स बेचने जाती है। एक दिन कुछ बदमाश बंदर गए को रोक लेते हैं और उसे नशा करने पर मजबूर करते हैं। गए शराब पीती है और थोड़ी देर बाद बेहोश हो जाती है। जब गए बेहोश होती है तो एक चोर आता है और उसकी साइकिल लेकर भाग जाता है। जैसे ही गए को होश आता है वह उठती है और पुलिस के पास चली जाती है। गए रोते हुए पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस गए से वादा करता है कि वह उन बदमाश बंदरों को पकड़ लेगा, लेकिन पुलिस वाला खुद ही उन बदमाश बंदरों के साथ बैठकर नशा करने लगता है और गए को इंसाफ नहीं मिलता। तो दोस्तों, आपका क्या कहना है ऐसे पुलिस वालों के बारे में?